अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अहमद रज़ा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान अवाम डिस्कवरी चैनल। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी आप मेरी पहली वीडियो वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करें पाकिस्तान अवाम डिस्कवरी चैनल को, बेल के आइकन को दबाइए और घंटी के निशान को दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, आप अपने घर या अपने ऑफिस में लैपटॉप या कंप्यूटर तो ज़रूर यूज़ करते होंगे और आपने कभी ना कभी अपने कंप्यूटर पर टाइपिंग भी ज़रूर की होगी। तो आपको आज टाइपिंग के बेताज बादशाह दिखाते हैं जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और ये टाइपिंग इतनी स्पीड में करते हैं कि उनकी उंगलियों पे नज़र टिकाना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल हो जाता है। तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ। वीडियो का करिए एंड तक वॉच करते हैं। वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, 5वें नंबर पर आ जाते हैं ये टीचर। इनका नाम मोहम्मद उमैर है। इनका ताल्लुक़ पंजाब से ज़िला गुजरांवाला से है। इनकी ये वीडियो उर्दू में ईमेल टाइप करते हुए बनाई गई और इनकी उंगलियां ऐसे चलती हैं जैसे कोई मशीन फिट की गई हो इनमें। तो आपको इनकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को करिएगा लाइक और कमेंट में अपनी राय ज़ाहिर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं जी वीडियो की तरफ। दोस्तों, चौथे नंबर पर आ जाता है ये वकील। इसका ताल्लुक़ कश्मीर से ज़िला मीरपुर से है। इसका नाम शहजाद अहमद है। इसकी ये वीडियो एक केस फाइल करते हुए बनाई गई। इसकी उंगलियों की स्पीड वाकई ही बहुत ज़्यादा है। ये 1 मिनट में 120 वर्ड्स टाइप कर लेता है और ये वाकई ही बहुत ही कमाल की स्पीड है। तो आप देखिए इसका वीडियो क्लिप। ये देखें जी, 120 लफ्ज़ पर मिनट लिख रही है। दोस्तों, तीसरे नंबर पर आ जाता है मोहम्मद ज़ीशान। इसका ताल्लुक़ पंजाब से ज़िला लाहौर से है और इसकी वीडियो 1 माह पहले वायरल हुई थी। ये फास्ट वर्ड टाइपिंग गेम चलाते हुए इसके अब्बू ने बनाई थी। अभी इसकी उम्र 5 साल है और इसकी उम्र के लिहाज से इसकी टाइपिंग की स्पीड बहुत ही ज़्यादा है और ये 1 मिनट में 120 वर्ड्स टाइप कर लेता है। अगर आपको इसकी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कमेंट में अपनी राय ज़ाहिर ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं जी इसकी वीडियो क्लिप की तरफ। No. दोस्तों, दूसरे नंबर पर आ जाता है ये बैंक ऑफ पंजाब में जॉब करता हुआ लड़का। ये बिल जमा कर रहा है और इसकी उंगलियां ऐसे चल रही हैं जैसे इसकी उंगली में किसी ने करंट लगा दिया हो। अगर आपको इसकी वीडियो पसंद आए और इसकी स्पीड अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट में अपनी राय ज़ाहिर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, पहले नंबर पर आ जाता है सादुर रहमान। इसका ताल्लुक़ साउथ पंजाब ज़िला बहावलनगर तहसील चिश्तियाँ से है। इसकी उम्र 10 साल है। ये 5 क्लास में पढ़ता है। इसने कोरोना में फारिग रहने के बजाय अपने अब्बू के साथ इनके ऑफिस जाना शुरू कर दिया और इसने अपने अब्बू से टाइपिंग का कोर्स किया और आज इस कमसिन बच्चे की स्पीड दुनिया के वर्ल्ड रिकॉर्ड में जा सकती है अगर आप इसे सपोर्ट करें। इसने 1 मिनट में 170 से 160 लफ्ज़ टाइप किए और उर्दू के 100 प्लस
लफ्ज़ टाइप किए। इसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी आ सकता है अगर इसे आप सपोर्ट करें। तो वीडियो को देखिए और अपने राय कमेंट में ज़रूर ज़ाहिर कीजिए। एक चीज मिलेगी ज्यादा नहीं कम ये एक लगी 5.5 यार मेरे को कमाल ही निकाल दो यार आप दे मेरे तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और अपने प्यारों में शेयर भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।